स्वागत है और मेरा नाम है विवेक। मैं आज आपको स्नैपडील से मंगाया हुआ मैं एफएनडी F380X का जो होम थिएटर है और 2.1 है, मैं आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगा। तो मैंने अभी मंगाया है स्नैपडील से और मुझे गिरा है 322 रुपये में। तो थोड़ा मैं गुजराती भी हूँ इसलिए थोड़ा हिंदी गुजराती मिक्स होता रहेगा। और मैं चलिए आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ। अच्छा, पैकिंग तो अच्छा है, तो चलिए स्टार्ट शुरू करते हैं। तो टीवी में ऐड कर सकते हैं और ये मोबाइल में ऐड कर सकते हैं। मोबाइल में से गाना चलाने के लिए इसे एडिटर है, साइड में रखते हैं हम। ये देखिए सब स्विच है जो प्री ऐड किया है एफएनडी की तरफ से। रिमोट भी दिया गया है, पर रिमोट के साथ स्विच भी दिया गया जो ऑन ऑफ का है। ऑन ऑफ, ब्लूटूथ, वॉल्यूम, पावर बटन सब है। इस साइड आपको दिया गया है मेमोरी कार्ड और पेन ड्राइव का सपोर्ट। इधर मेमोरी कार्ड डाल सकते हो, इधर पेन ड्राइव डाल सकते हो। फ्रेंड्स, से ऑन हो गया है। अब मैं इसे ब्लूटूथ मोड पर डाल रहा हूँ। ब्लूटूथ अपने साउंड टेस्ट करते हैं। या ब्लूटूथ मोड पर डाल दिया है मैंने। अब मैं दूसरे फोन से अपना ब्लूटूथ कनेक्ट कर रहा हूँ। अभी देखते हैं टाइम कितना लगता है। अभी तो आ गया, हो गया कनेक्ट। मैं इसमें कुछ सॉन्ग्स बजाते देखता हूँ। तो ये था मेरा एफएनडी का होम थिएटर। मुझे तो ये अच्छा लगा और साउंड क्वालिटी भी थोड़ी अच्छी है। और आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा और मेरा चैनल भी सब्सक्राइब कर